आईफोन 13 नो सर्विस देख सकते हैं। अब आईफोन 13 है, नेटवर्क प्रॉब्लम है, सब में बेस्ट जुगाड़ है। मशीन के ऊपर रख दो, हीट कर दो उसको, और उसके ऊपर ये स्क्रू ड्राइवर रख दो 3, 5 मिनट रिवॉल्व करो उसको, ठंडी हवा दे दो, सिम कार्ड आ जाएगा, कोई टेंशन नहीं। अपडेट के बाद में कभी सिम कार्ड गया हूँगा तो देख सकते हैं आप। अभी मैं रिवॉल्व कर दिया हूँ मैंने इसको, फिर बाद में चेक करेंगे। ठीक है, थैंक यू। आपको करना है तो लेकर आ सकते हैं।